हे गाइस एंड वेलकम टू पाकिया रिव्यूज़। और आज मैं अपने चैनल का लेवल थोड़ा सा ऊपर लेके जाने वाला हूँ आईफोन के सपोर्ट के साथ। सो एज बाय द थंबनेल एंड द टाइटल ऑफ द वीडियो यू माइट हैव ऑलरेडी गेस दैट आई एम गोना बी अनबॉक्सिंग आईफोन XR टुडे। सो यार स्टार्ट करते हैं। पहले तो यार मैंने सील पहले ही थोड़ी उड़ा दी है यार, क्योंकि टाइम बड़ा वेस्ट होता है। और बॉक्स सबसे पहले देखा जाए तो यार बॉक्स इज़ अ टिपिकल आईफोन बॉक्स, वाइट कलर का। और ऊपर यू गेट द प्रीव्यू ऑफ व्हाट्स गोना बी इनसाइड। सो एज यू कैन सी थ्रू द एज आई हैव गॉट द चेरी रेड कलर। Turning the box over, I've got the 64 GB variant. So it's the base variant, because you get three versions. It is 64, 128 और 256। तो चलो यार ओपन करते हैं इसको और देखते हैं यार अंदर क्या चीज़ें हैं। So as soon as I open the box, the first thing that comes up is the guidelines, the formalities designed by Apple in California. तो यार इसके अंदर अपने देखते तो यार चेरी रेड मंगवाया, तो ऑब्वियसली चेरी रेड का डिस्क्रिप्शन, फिर थोड़े गाइडलाइंस, हेलो ये ब्ला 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 ब्ला, मार्केटिंग के लिए स्टिकर तो देगा ही एप्पल यार। और ये रहा सिम इजेक्शन टूल। कीपिंग दिस असाइड, लेट्स टेक द मेन थिंग जिसके लिए आप लोगों ने वीडियो पे क्लिक किया है। ये रहा आईफोन XR। सो फर्स्ट लुक में यार प्रीमियम तो लगता है, ऑब्वियसली चेरी रेड बहुत ज़्यादा ऐड करता है इसकी ब्यूटी को। हाँ, ये चीज़ आप नोटिस करेंगे कि यार सिंगल कैमरा है, बट देर इज़ नथिंग टू वरी अबाउट, क्योंकि एप्पल ने बताया है कि यार ये कैमरा की क्वालिटी वैसी ही है जो कि आईफोन XS और आईफोन X में है। तो यार विथ वन कैमरा यू गेट टू कैमराज क्वालिटी। सो यार बहुत अच्छी चीज़ है। कहीं ना कहीं आपको हिंट मिल रहा हो तो पिक्सल वाली चीज़ कहीं ना कहीं ट्राई की गई है। और ये जो पीछे आपको मिला ये फ्लैश लाइट, और बीच में है सेकेंडरी माइक्रोफोन। यार चलो यार उतारते हैं इसकी सील और देखते हैं असली चमक इसकी। ओ भैया आवाज़ सुनो, मज़ा आ गया। सो एज इट इज़ यू कैन सी द बेस्ट लुक ऑफ द फ़ोन क्वाइट प्रीमियम फील करता है हाथ में। एक चीज़ है यार, ग्लास बैक है और फ्रंट भी ग्लास है, तो ऑब्वियसली डैमेज का थोड़ा टेंशन रहेगा, बिकॉज यार डैमेज फ़ोन गिर गया, एक तो इतना महंगा ख़रीदो और गिर गया तो यार धड़कनें रुक तो जाती हैं। इट इज़ अ एल्यूमिनियम फ्रेम, सो मैट फिनिश आपको मिल जाती है। सो लेट्स सी, ये रहा पावर बटन और ये रहा नीचे सिम ट्रे टूल। इसमें फ़िलहाल अगर आपको फिजिकल सिम डालनी है तो देर वुड बी ओनली वन सिम दैट यू कैन पुट, बट आप ड्यूअल सिम यूज़ कर सकते हैं थ्रू द हेल्प ऑफ द ई सिम, जो कि एप्पल ने थोड़े टाइम पहले इंट्रोड्यूस किया था। ये रहे स्पीकर्स, माइक्रोफोन, और ये रहा उसका कनेक्टर जो कि चार्जर और हेडफोन्स दोनों में यूज़ होगा। एक बार के लिए फ़ोन को थोड़ा साइड में रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या है। ये रहा चार्जर। चार्जर के बारे में यार क्या कहूँ यार, चार्जर की क्वालिटी ढंग की नहीं दी है इस बार, क्योंकि डैश चार्जिंग नहीं है, सिंपल धीरे धीरे स्लो चार्जर है। तो यार एप्पल कम ऑन यार, इतना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो यार, तुम में थोड़ा तो इम्प्रूव कर दो। टॉकिंग अबाउट द ईयरफोन्स, यार देखो भाई, टिपिकल एप्पल ईयरफोन्स विथ लाइटनिंग कनेक्टर, ठीक है। और ये रही उसकी USB केबल। कीपिंग दिस बॉक्स असाइड, लेट्स स्टार्ट द फ़ोन। तो यार ये फ़ोन एक तो हाथ में भी इतना मज़ा आ रहा है, एंड एज यू कैन सी टिपिकल स्टार्टअप है फ़ोन का। यार एक फ़ोन के इस चीज़ की मुझे एक बात अच्छी नहीं लगी कि यार इसके अंदर जो स्क्रीन दी हुई है ना, एक तो आप देख सकते हैं यार इसके बेजर बहुत ज़्यादा बड़े हैं कंपैरेटिवली आईफोन X में। यार स्क्रीन एज टू एज है, बट इसके अंदर ना बहुत ज़्यादा स्क्रीन कवर कर रही है, तो ये थोड़ा आपको एनोइंग लगता है। बिकॉज ये देखो यार स्क्रीन चालू हो गई, अब नोटिस कर पा रहे होगे कि यार स्क्रीन कितनी ज़्यादा कवर्ड है कंपेयर टू आईफोन X। और बाकी तो यार LCD डिस्प्ले दिया है, तो थोड़ा यार एप्पल प्लीज़ यार प्लीज़, हम भीख मांगते हैं यार, थोड़ा तो इम्प्रूव करो। बिकॉज यार LCD डिस्प्ले दिया है यार। फिर अब आजकल बजट्स एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स में और सब में यार फ़िलहाल MOLED डिस्प्ले आ रहा है, तो एप्पल इस चीज़ पे इम्प्रूव करे तो बहुत अच्छी बात है यार। टिपिकल स्टार्टअप है। लेट्स स्टार्ट इंग्लिश एंड कंट्री। भाई इंडिया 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 ढूंढो यार, इंडिया इंडिया इंडिया। ये रहा, चलो यार मिल गया इंडिया, सेलेक्ट कर लिया। जो एक और एनोइंग चीज़ है वो है इसका ऊपर का नॉच। नॉच डिज़ाइन थोड़ा ज़्यादा एनोइंग है, बिकॉज यार आईफोन X में है, बट इतना लंबा थोड़ा इरिटेटिंग है यार। और उसके बाद है यार क्विक स्टार्ट, सेटिंग अप मैन्युअली, कीबोर्ड इंग्लिश, और ये थोड़ा
मेरा यार वाईफाई है तो भैया वाईफाई तो यार कनेक्ट कर लूँ, ठीक है यार। तो यार ये मैंने कर लिया वाईफाई कनेक्ट अपना, कनेक्ट टू आईट्यून्स और ये सब भाई फ़िलहाल तो नहीं, अभी तो इतना सब इस वीडियो के लिए नहीं कर रहा हूँ मैं। आया है वापस, इट टेक्स अ फ्यू मिनट्स टू एक्टिवेट। टिल देन अपने डिस्कस करते हैं कि यार फ़िलहाल इस फ़ोन का क्या और चीज़ है। यार मैंने ये लिया है 64 GB वेरिएंट में, चेरी रेड। यार थोड़ा कलर सूट करता है, इसके अंदर आपको और भी कलर्स मिल जाते हैं, यू गेट ब्लू, यू गेट येलो, तो थोड़ा फ़न बन जाता है, एक फ़न टाइप का फ़ोन बन जाता है। आप हाथ में लेके घूमो यार, कलर अलग अलग मिल जाता है, जो आपको कूल लगता हो, जो डोप आपको लगता हो वो आप लेके घूम सकते हैं। सो यार अभी चालू हो चुका है फ़ोन, डाटा प्रिवेसी कंटिन्यू। यार फेस आईडी सेटअप करनी है। फेस आईडी का एक काम करता हूँ यार मैं, अभी तो नहीं, बाद में करता हूँ सेटअप, लेटर इन सेटिंग्स। क्रिएट अ पासकोड, फ़िलहाल के लिए मैं यार रख देता हूँ 111601, ताकि यार आगे फटाफट अपने कंटिन्यू कर सके वीडियो के साथ। और यार ये 64 GB वाला जो वेरिएंट है, ये सिर्फ मैंने एज इट पहले भी बताया कि यार सिर्फ 64 GB वाला वेरिएंट नहीं है, 128 और 256 भी है। बट फ़िलहाल के लिए मैंने लिया है 64 GB। और एक चीज़ है जो यार मुझे ये फ़ोन की थोड़ी एनॉइंग लगी, कि मैंने जब इसके प्रोसेसर्स और इन सब के बारे में पता किया, जब मैंने इसके प्राइस के बारे में पता किया, तो मुझे पता चला यार कि इतना भाई प्राइस के अकॉर्डिंगली बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लगा मुझे यार। बट मैं देखा जाए ना तो 76,900 के ऊपर आपको 64 GB वाला वेरिएंट मिलता है, जिसके बाद यार मैं तो थोड़ा नहीं घुसूँगा यार इस फ़ोन में, क्योंकि 76,000 आप खर्च करो यार, और आपको क्वालिटी देखो यार, चार्जर स्लो है, टिपिकल ईयरफोन्स हैं, देखो बेजल बहुत ज़्यादा है और सिंगल कैमरा है, तो दिस वुड बी नॉट माई टाइप ऑफ फ़ोन, आई वुड नॉट इन्वेस्ट इन दिस वन। और यार एक चीज़ जो मैंने अभी नोटिस किया ना अपने हाथ में, कि यार अभी तक फ़ोन पूरा स्टार्टअप भी नहीं हुआ है, और अभी से यार यहाँ पे मुझे हीट फील हो रही है। और ऊपर से यार ग्लास बैक है तो हीट और ज़्यादा फील होती है। तो यार अगर आप बिना केस के यूज़ कर रहे हो तो आपके हाथ तो भैया गर्म होते रहेंगे। और अब आईफोन फाइनली स्टार्ट हो चुका है, मैंने बाकी सब साइन अप लेटर कर करके जैसे तैसे यार फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट की हैं। हे गाइस यार, तो मैंने अभी सेटिंग्स में आ चुका और मैं फेस आईडी टेस्ट करने वाला हूँ। सो लेट्स चेक, फेस आईडी स्टार्ट कर लेते हैं। ये आगे गेट स्टार्टेड। तो यार मैं इसको अपनी शक्ल दिखा दिखा के कर देता हूँ फेस आईडी चालू। तो ये आया, मैंने सेटअप किया और ये आया है यार। फ़िलहाल प्लीज़ यार थोपड़े हुए इतना ज़्यादा मत सोचना कि यार कैसा दिख रहा है, बिकॉज़ आई डिडंट न्यू कि मैं आज फेस और ये सब शूट करने वाला हूँ, तो मैंने इतना ज़्यादा नहीं किया था। चलिए यार देख लेते हैं, बड़ी जल्दी सेटअप हो रहा है बाय द वे। देख ले यार, तू चारों तरफ देख ले यार, भारत मैट्रिमनी की तरह देख ले बस। देखो यार बड़ी जल्दी सेटअप हो गया, तो बहुत जल्दी सेटअप हो चुका है। एंड लेट्स ट्राई, अभी मैंने सेटअप कर दिया है तो लेट्स सी कि यार इसका आउटपुट कैसा है। तो लेट्स सी। ओ यार देखो यार, काफ़ी जल्दी अनलॉक हो चुका है। वापस दिखाता हूँ मैं आप लोगों को, ये देखो ऊपर साइन देखो यार, अनलॉक हो जाता है बहुत जल्दी। जस्ट फॉर अगेन मैं आप लोगों को एक बार वापस अभी साइन पे कॉन्सेंट्रेट करना है यार। ये देखो यार, जल्दी अनलॉक हो चुका है। तो इट इज़ अ वेरी गुड थिंग अबाउट दिस एप्पल। और बाकी तो यार रिव्यू तुम देख ही रहे हो, तो देखते जाओ आगे। फेस आईडी का तो मैंने देखा बहुत अच्छा है, बट यार फिंगरप्रिंट जो है वो थोड़ा कम। और बाकी वन प्लस को मैं थोड़ा ज़्यादा वोट देना चाहूँगा यार इन कंपेरेटिवली टू फिंगरप्रिंट, बिकॉज उन्होंने बहुत लाइटनिंग फास्ट फिंगरप्रिंट इंस्टॉल किया अपने फ़ोन के अंदर, ऐसी टेक्नोलॉजी। और उन्होंने जो, भले ही उनका फ़ोन का कैमरा यहाँ मोटर वाला है, बट स्टिल उसका जो डिटेक्शन है बहुत काफ़ी हद तक अच्छा है। एंड टू अ सर्टन एक्सटेंट मैंने फ़ील किया है कि आईफोन बिना मोटर यहाँ पर सेल्फ़ी कैमरा होने के बाद भी उतना ही टाइम ले रहा है जितना वन प्लस यहाँ पर मोटर होने के साथ भी कर रहा है। तो वन प्लस इस चीज़ में थोड़ा शायद आगे निकल चुका है। सो दिस इज़ दी आईफोन XR आफ्टर द स्टार्टअप। जो छोटी छोटी चीज़ें यार अभी देख सकते हैं। पहले सबसे पहले मैं बात करता हूँ यार इसके प्रोसेसर की। तो इसके अंदर A12 बायोनिक चिप है, जो कि प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है। टॉकिंग अबाउट कि यार इसके फ़िलहाल जो कौन से वो है कि यार ये वाटर रेसिस्टेंट है, स्प्लैश प्रूफ है। बट भाई यार जो वाटर प्रूफ बोलते हैं ना, जो वाटर प्रूफ वो नहीं है। IP67 वाटर रेजिस्टेंट है, तो यार कहीं ना कहीं ठीक है यार, चलता है। बट 76,900 खर्च करने के बाद आपको एक ये एक्सपेक्टेशन रहती है कि यार आप वाटर प्रूफ फ़ोन तो ज़रूर लें।
और यार ये देखो यार, स्क्रीन साइज़ इन लोग आप लोगों को मिल जाती है 6.1 इंचज़ की, पर एज़ मैंने कहा कि यार थोड़ा डिसअपॉइंटिंग है क्योंकि LCD डिस्प्ले, तो यार प्लीज़ एप्पल, अगेन आई एम रिक्वेस्टिंग प्लीज़। और एक और चीज़ यार, फ़ोन भारी है यार थोड़ा, 194 ग्राम्स का फ़ोन है, तो थोड़ा भारी तो है यार। ऑब्वियसली मैंने तो इतना आईफोन यूज़ नहीं किया है तो मेरे लिए थोड़ा ऑकवर्ड है, बट ऑब्वियसली जिन जनों ने आईफोन रेगुलरली यूज़ किया है तो उन्हें शायद आदत पड़ गई हो इस चीज़ की। सो लेट्स ट्राई कि यार कैमरा जो आईफोन सबसे ज़्यादा फेमस है, तो यार चलो यार कैमरा देखते हैं। इट इज़ डोंट अलाउ। फ़िलहाल यार कैमरा क्लियरिटी आपको एक तरीके से अच्छी मिल जाती है यार। ये देखो, मैं कुछ कुछ एक काम करता हूँ ना यार, मैं शॉर्ट्स डाल देता हूँ थोड़े, ताकि आप लोगों को पता चले कि यार कैमरा की क्वालिटी कैसी है। एट द करंटली अगर आप देखें तो यार कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी है। आईफोन यूजुअली कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी बनाता है यार। पर मैं थोड़े शॉर्ट्स डाल देता हूँ ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि यार छोटी छोटी चीज़ों के अंदर एप्पल की कैसी है, तो आपको एक तरीके से आइडिया मिल जाएगा कि यार एप्पल का कैमरा फ़िलहाल इम्प्रूव हुआ है कि अभी भी वैसा ही है। सर गाइस यार मैं एक दो चीज़ें लेके आया हूँ, तो जूम इन थोड़ा टेस्ट करके देखते हैं यार कि इसकी क्लैरिटी कैसी है। तो ये है मेरे पास छोटा सा पेज जिसके अंदर यार ये एप्पल के टर्म्स एंड कंडीशंस, जिसके अंदर आप देख सकते हो यार बहुत छोटा छोटा लिखा हुआ है, ठीक है। और एक चीज़ आपने अभी अभी शायद नोटिस नहीं की हो, ये देखो यार मैं जिस फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और एप्पल आईफोन, ये देखो कैमरा की क्वालिटी में डिफरेंस देखो यार भाई। ये देखो मेरा और ये देखो इधर, तो आप देख सकते हो यार कलर्स कितने अच्छे खासे ब्राइट हैं। मेरे में कलर्स थोड़ा डल आ रहा है और इसके अंदर क्वालिटी देखो भैया। और ये टेस्ट करते हैं यार जूम इन का, तो यार मैं एक तरीके से इधर फोकस करता हूँ और जूम करता हूँ। ओ भाई क्लियरिटी देखो, क्लियरिटी देखो। दिस इज़ द थिंग यार जिसके कारण एप्पल इतना फेमस है यार, बहुत चीज़ें। तो यार मैं एक दो शॉट्स खींच के देखते हैं, ये चीज़ रखते हैं यार इधर और मैं इसको खींचता हूँ इधर फ़ोटो। तो यार ये देखो खींच ली फ़ोटो। अब देखते हैं यार इसका क्या सीन है। क्लियरिटी देख रहे हो, इवन छोटी छोटी डिटेल भी आई है। तो कैमरा तो भाई एप्पल, द रीज़न इज़ करेक्ट कि भाई एप्पल क्यों फेमस है यार अपने कैमरा के लिए। क्लियरिटी देखो यार, मैंने एक अभी तक सिर्फ एक वीडियो खींची है, एक फ़ोटो खींची है यार, लेकिन देखो बहुत सही चीज़ आई है यार। और देखो यार मैं लेंस बाजू में लेके जाता हूँ, ठीक है। लेट्स ट्राई कि यार पीछे का जूम, पीछे वाला जो बैकग्राउंड है वो ब्लर होता है कि नहीं होता है। तो यार मैं फोकस करता हूँ इस पर और मैं लगाता हूँ फ़ोटो। आई भाई देखो, जैसे कि आप लोग ये देखा आपने, एक सेकंड ये देखो, फ़ोटो पीछे बैकग्राउंड ब्लर तो हुआ है यार। फ़ोटो में क्लियरिटी काफ़ी अच्छी आई है, बीइंग द थिंग कि मैंने फोकस इस टिप पे किया था, तो उसके हिसाब से तो यार बहुत अच्छी खासी फ़ोटो आई है। एंड लेट्स ट्राई टेकिंग सम पोर्ट्रेट फ़ोटोज़। तो यार फ़िलहाल आ रहा है 9% डिटेक्टेड। तो यार मैं थोड़े कैमरा शॉट्स प्लेस कर देता हूँ बिकॉज राइट नाउ आई एम रिकॉर्डिंग द वीडियो। तो एज़ आप देख सकते हो कि यार ये देखो मेरा फ़ोन भी आ रहा है, ठीक है। तो ये देखो यार आपको 3 मोड मिल जाते हैं नीचे। एक है यार नेचुरल लाइट, द सेकेंड वन इज़ स्टूडियो लाइट, फिर आ जाता है कॉन्टूर लाइट, फिर है स्टेज लाइट। स्टेज लाइट के अंदर आप देख सकते हो कि यार ये मेरी ही शक्ल पे फोकस करेगा, इट वुडंट फोकस ऑन एनीथिंग एल्स। तो द थिंग इज़ कि यार बहुत अच्छी चीज़ है ये चीज़ भी। और ये है स्टेज लाइट मोनो। तो यार मैं इन सबके सैम्पल शॉट्स, सबके अलग अलग सैम्पल शॉट्स मैं इधर पेस्ट कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को पता चले कि यार सबके अंदर डिफरेंस क्या है। मूविंग ऑन द थिंग आपको स्क्वायर, पैनोरामा ये सब मिल जाता है, तो बहुत अच्छी है। सुपर स्लोमो में, इसमें सुपर स्लोमो नहीं मिलता, स्लोमो मिल जाता है एंड टाइम लैप्स मिल जाता है, दैट्स अ गुड थिंग। टॉकिंग अबाउट द रेस्ट ऑफ द फीचर्स, तो यार प्राइसिंग, अगर मैं इस प्राइसिंग की बात करूं तो यूएस के अंदर इस फ़ोन की प्राइसिंग रखी गई है फ़िलहाल $749। और जब मैं इसे इंडियन मनी में कन्वर्ट करता हूं तो यार कहीं ना कहीं प्राइसिंग समझ में नहीं आती, बिकॉज 749 को यार अगर इंटू 100 भी करो तो 74,900 होता है, बट इंडिया के अंदर लॉन्च प्राइस इन्होंने रखी है 76,900। तो यार ये 2,000 किस चीज़ के हैं समझ में नहीं आता, बिकॉज यार भले ही आप आईफ़ोन ले रहे हो, एक तरीके से ये बजट आईफ़ोन है, बिकॉज 76,000 के अंदर आपको एक तरीके से बेसिक चीज़ें मिल रही है, जो कि मैंने आपको ये सारी चीज़ें नोट करवाई अभी थोड़ी देर पहले। चार्जर,
ईयरफोन, सिंगल कैमरा और इन सब के बारे में, वाटर रेसिस्टेंट, वाटर प्रूफ नहीं है। तो एक तरीके से यार थोड़ा लगता है कि आप पैसे क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं। बाकी फ़र्स्ट इंप्रेशन मेरा इतना खास अच्छा नहीं रहा। टॉकिंग अबाउट कि कैमरा के बारे में, तो यार रेयर कैमरा भले ही सिंगल है पर 12 मेगापिक्सल कैमरा है। क्वालिटी मैंने आपको दिखा दी है। फ्रंट कैमरा इज़ दी 7 मेगापिक्सल कैमरा, ओके। एंड बाकी देखा जाए तो यार 128 256 वाला जो वेरिएंट है वो मैं ज़्यादा रिकमेंड करूँगा। 64 यार आईफोन के हिसाब से थोड़ा कम है, बिकॉज़ यार आईफोन ऑब्वियसली, आईफोन अपने स्टोरेज के लिए तो फेमस ही है कि इट यूजेस अप मोर ऑफ द स्टोरेज। और बाकी देखा जाए तो यार और तो ऐसा कुछ खास है नहीं फ़ोन के अंदर। A12 बायोनिक चिप है तो प्रोसेसर ठीक ठाक है, अच्छा है काफ़ी। गेमिंग का यार मैं गेमिंग फ़िलहाल तो इसमें कुछ कर नहीं रहा हूँ, तो फर्स्ट इंप्रेशन से तो मुझे ठीक ठाक ही लगा। मैं अभी तक इसका फेस आईडी नहीं यूज़ किया है, बट जहाँ तक मैंने इंप्रेशन यूज़ करने के बाद, वीडियो पे मैं नहीं दिखा रहा हूँ, बट यूजिंग द फेस आईडी इट वाज क्वाइट गुड। थोड़ा यार ऐसा सिक्योरिटी थोड़ा कंसर्न रहता है फेस आईडी का, बट ठीक है यार, फिर भी फेस आईडी मिल जाता है आपको। बट आजकल के यूजुअल फ़ोन्स के अंदर जो बजट स्मार्टफोन्स मिलते हैं एंड्रॉयड के, उनके अंदर भी आपको फेस आईडी मिल जाता है। और टॉकिंग अबाउट द वर्जन ऑफ iOS, यू गेट iOS 12 वर्जन ओवर हेयर। सो आपको यहाँ पे एज आप देख सकते हो कि यार iOS 12 का जो ऑफिशियल UI होता है, कैमरा, बटन्स एंड ब्राइटनेस, साउंड, म्यूज़िक सब मिल जाता है आपको यार यहाँ पे। सो टॉकिंग अबाउट द फर्स्ट इंप्रेशन, यार मेरे लिए मैं इतना रिकमेंड नहीं करूँगा इस फ़ोन को। आई वुड रादर सजेस्ट कि इसके अंदर इतना इन्वेस्ट करने लायक नहीं है, बिकॉज इवन इफ़ यू आर इन्वेस्टिंग 76,900 स्टिल ठीक ठाक मिलता है यार क्वालिटी में। कैमरा की क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है, भले ही सिंगल कैमरा है, बट स्टिल यार 76,900 फॉर दिस फ़ोन इज़ नॉट वर्थ। और पॉइंट्स मैंने ऑलरेडी नोट करवा दिए हैं। सो दैट्स इट, दिस वाज माय फर्स्ट इंप्रेशन ऑन द फ़ोन। इफ़ यू लाइक द वीडियो प्लीज़ यार सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट कर दिया करो यार। बहुत पैसा खर्च हुआ यार इस चीज़ के ऊपर, और ऊपर से चेरी रेड लिया यार। ठीक है यार, पैसा बहुत ज़्यादा खर्चा हो चुका है, मंदी चल रही है, थोड़ा सपोर्ट कर दो यार। और प्लीज़ स्टे ट्यून, देयर वुड बी मोर अपकमिंग वीडियोज़। मैं और नए नए फ़ोन्स की अनबॉक्सिंग और फर्स्ट इंप्रेशन लेके आता रहूँगा, गेमिंग के रिव्यूज़ डालता रहूँगा। सो स्टे ट्यून, बाय बाय।